पर जनरल फ्रंट लोड मशीन SGWI6100N। प्रॉब्लम चेक करते हैं इसमें। एक एक पॉइंट पानी आ रहा है। चालीस नंबर का लाइट ब्लिंक कर रहा है टेम्परेचर का। प्रॉब्लम पानी नहीं आने की वजह से लाइट ब्लिंक कर रहा है। ये है जुना इनलेट वाल्व, पानी नहीं आ रहा था। ये है नया इनलेट वाल्व, अब हम फिट करने जा रहे हैं इसको। हम चेक करेंगे। प्रॉब्लम कस्टमर का था, एरर कोड दिखा रहा था, टेम्परेचर का 40 नंबर ब्लिंक कर रहा था। फिर हम ये लगाएंगे। प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। इनलेट वाल्व का था जो हमने रिप्लेस किया है। अभी एरर नहीं आएगा, पानी भर चुका है। पानी नहीं भरता था, इसके लिए 40 नंबर का लाइट ब्लिंक कर रहा था। प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है।